walking alone, the streets are empty. The only thing I can see is my own silhouette. I'm getting my mind, I can't sleep at night, so I just keep writing. I don't need no help, I don't need opinions, so don't waste my time then. I just been living on. हेलो दोस्तों, स्वागत है मेरी एक और नई वीडियो में। मैं आज आपके लिए लेकर आया हूँ एक बाइक रेसिंग गेम जो कि बहुत बेस्ट ग्राफिक गेम है। तो दोस्तों, आपको इसमें अलग अलग तरीके के मोड मिल जाते हैं। वैसे मैंने इसका मोड नहीं दे रहा हूँ, ये नॉर्मल वर्जन है गेम का। तो आपको सब इसमें खेल कर ओपन करना, अनलॉक करना पड़ेगा और बाय करना पड़ेगा। तो गेम का साइज़ है 131 MB, जो कि प्ले स्टोर में गेम नहीं है अब। तो आप दोस्तों, ये गेम अब प्ले स्टोर पर अवेलेबल नहीं है, ये आपको मिलेगा ब्राउज़र में। ब्राउज़र में जाके सर्च करना है, कोई से ब्राउज़र यूज़ कर सकते हैं। तो जल्दी से हम ऑप्शन सिलेक्ट करके ग्राफिक को लो कर लेंगे। ग्राफिक लो करने के बाद जो टिल्ट दबाना है, टिल्ट पर टच कीजिए। बस वो ये खेलने के लिए मेन्यू पर टच कीजिए। सिंगल रेस, मल्टीप्लेयर रेस, नीचे बटन दिया है, इस पर टच करना है और रेस स्टार्ट हो जाएगी हमारी। फिर तो हमारी रेस स्टार्ट हो गई है। ये कैमरा है ऊपर। तो दोस्तों, मिलते हैं अपनी नई वीडियो में इसी के साथ। ओके, बाय। I just been living online, my city don't show me no love and that's fine. Fuck local radio stations, I got more plays than all of these rappers combined. I'm going again, I've been going